सर्दी आ गई, सर्दी के लिए कहवा तो बिल्कुल बनता है क्योंकि सीना खराब, गला खराब, खांसी, नज़ला ये सब कुछ चलता है। तो चलो जी बनाते हैं बहुत ज़बरदस्त कहवा। आपने ले लेने हैं 3 जवें लहसुन की और इसके अंदर डाल देने हैं हल्दी, थोड़ा-सा पीस अदरक का डाल देना है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। फिर इसके अंदर हमें डाल देना है 1 ग्रीन टी का टी बैग। जी हाँ, इस तरह से आप डाल लेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि सारी चीज़ें इसके अंदर मिक्स हो जाएँ। आपने इसे मिक्स करने के बाद इसे बॉयल आने देना है और फिर इसके अंदर हमें डाल देना है हनी। हनी आप ज़्यादा भी ऐड कर लेंगे तो कोई मसला नहीं है, हनी हमें बिल्कुल भी नुकसान नहीं देता है। इसके अंदर हमें चीनी बिल्कुल भी ऐड नहीं करनी है। ज़बरदस्त कहवा बनकर रेडी हो गया। ये आपका वेट लॉस भी करेगा, आपके गले की खराश को, आपके सीने के बलगम को दूर करेगा। इसमें बहुत सारे फ़ायदे हैं। ये नौमौलूद बच्चों के लिए बिल्कुल नहीं है। 10 साल की उम्र से लेकर 60 साल की उम्र तक के लोग पी सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।